Good morning, students. How are you all? I hope you are fine and safe at home. Today in English session we are going to learn a new rhyming word. Okay? आज हम नए साउंड सीखेंगे. ओके तो क्या है आई पी. तो आई का फोनिक साउंड क्या है ई और पी का प. इप. इप ये क्या होता है, इसका साउंड क्या होता है टू लेटर वर्ड्स का इप. आई पी इप. ओके सो इप से कितने वर्ड्स बनते हैं वो देखते हैं. फॉर एग्जाम्पल डी आई पी डीप, एल आई पी लिप, जेड आई पी जिप और एंड मैनी मोर्स. ओके सो लेट्स सी द वर्ड्स विच आर made from the sound ip. okay so let's see. तो ये क्या है ड ई प डीप. डी आई पी डीप क्या है ये डीप. डीप मीन्स हम कोई भी चीज़ ऐसे डीप करते हैं ना, पिक्चर में आप देख रहे हैं है ना, तो उसको क्या बोलते हैं डीप. तो ड ई प डीप, डी आई पी डीप. देन हीप, एच आई पी हीप, ह ई प हीप, ह ई प हीप, एच आई पी हीप. देन नीप, न ई प नीप, न ई प नीप, एन आई पी नीप, एन आई पी नीप. ओके देन ट ई प टीप, ट ई प टीप, टी आई पी टीप, टी आई पी टीप. ओके ये जो पेंसिल का पॉइंट होता है उसे हम क्या बोलते हैं टीप. ओके देन ल ई प लीप, ल ई प लीप, एल आई पी लीप. देन स ई प सीप, स ई प सीप, एस आई पी सीप, एस आई पी सीप. देन जेड आई पी जिप, जेड आई पी जिप, ज ई प जिप, ज ई प जिप. तो ये सारे क्या है 3 लेटर वर्ड्स ऑफ आई पी साउंड है ना. और सारे में हम लोग ने देखा ना डीप, हीप, लिप, सीप, जिप, टीप. तो उसमें पीछे का साउंड क्या होता है सेम ईप है ना. और आगे क्या क्या होता है सिर्फ वर्ड्स फर्स्ट लेटर वर्ड चेंज होते हैं, तो उसे हम क्या बोलते हैं राइमिंग वर्ड्स. ओके तो नाउ वी विल राइट इन आवर नोटबुक. सो किड्स यू हैव टू राइट क्लास वर्क. Okay, IP sounds 3 letter words and today's date is 31/1/22. Okay, last date of this month. Okay, the January month is going to finish today है ना. So DIP deep फर्स्ट लेटर क्या है 3 letters हम लोगों ने PPT में देखा ना ड ई प डीप, DIP deep. तो you have to write D then I और बाद में क्या लिखना है P, DIP deep. तो आपको ये डी आई पी डी ऐसे बोल के पूरी लाइन में लिखना है. ठीक है देन ह ई प हीप, एच आई पी हीप, एच आई पी हीप. तो वी विल राइट एच देन आई देन पी, एच आई पी हीप. देन एल आई पी लिप, ल ई प लिप, ल ई प लिप. सो आई विल राइट एल देन आई एंड देन पी. ऐसे आपको बोल के एल आई पी लिप, एल आई पी लिप बोल के ऐसे आपको पूरी लाइन में लिखना है. ओके फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू राइट इन द होल लाइन देन ओनली स्टार्ट विद द अनदर वर्ड. ओके देन एस आई पी सिप, स ई प सिप, स ई प सिप. ई का क्या है फोनिक, आई का क्या है फोनिक साउंड ई है ना. स तो वी विल राइट एस, ई तो वी विल राइट आई एंड प वी विल राइट पी, एस आई पी सिप, स ई प सिप, एस आई पी सिप. ओके ऐसे बोल के आपको यू हैव टू कंप्लीट दिस लाइन. Then Z I P zip, Z I P zip, Z I P zip. तो Z I P zip, Z I P zip. Okay. Now then T I P tip, T I P tip. T I P है ना T I P tip. ओके तो आपको ये पूरी लाइन में ऐसे T I P tip बोल के लिखना है. तो बच्चों ये क्या हो गया डी आई पी डीप, एच आई पी हीप, एल आई पी लिप, एस आई पी सिप, जेड आई पी जिप एंड टी आई पी डीप. वो क्या है राइमिंग वर्ड्स है ना. उसके पीछे का साउंड क्या है इप, इप, ई प, ई प. ओके तो फर्स्ट लेटर क्या होता है राइमिंग वर्ड्स में चेंज होता रहता है ना, तो उसको क्या बोलते हैं राइमिंग वर्ड्स. ओके तो आपको ये वर्ड्स है ना आपको कंप्लीट करना है. ओके सो प्लीज़ कंप्लीट योर वर्क. थैंक यू.